अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, यूट्यूब चैनल कराची यूनिक डिशेस में आज आपके लिए रेसिपी है कहवे की। जिस तरह का मौसम आजकल बहुत ठंडा हो गया है, नज़ला ज़ुकाम खांसी का बहुत प्रॉब्लम है बड़ों में बच्चों में भी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत फ़ायदेमंद ये रेसिपी है। पर्सनली मैं ख़ुद भी इसको यूज़ कर रही हूँ और मुझे बहुत फ़ायदा है। मेडिसिन से भी आपकी जान छुट जाएगी। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आइए हम रेडी करते हैं। ये मैंने पैन में तकरीबन ये वाला 1 कप 2.5 कप पानी डाला है। मैं 2 कप बनाऊंगी। फ्लेम को हमने ऑन किया हुआ है। ये थोड़ा सा हमारा पानी जब गर्म होगा तो हम इसमें सारे चीज़ें डालेंगे। ठंडे पानी में नहीं, वैसे भी मौसम बहुत ठंडा है और नलके का पानी भी ठंडा ही होता है। तो थोड़ा गर्म हो जाएगा तो फिर हम इसमें चीज़ें सारी ऐड करेंगे। पानी गर्म होना शुरू हो गया। ये मेरे पास किशमिश है। इसकी जगह आप मुनक्का भी ले सकते हैं। 2 दालचीनी के टुकड़े हैं, 1 बड़ी इलायची, 1 लौंग है और 2 हरी इलायची, इनको खोल के रखा हुआ है। पत्ती है 1/2 टीस्पून से भी कम। और ये अदरक का 1 टुकड़ा जिसे हमने थोड़ा सा कूट लिया है ताकि इसका अच्छा सा फ्लेवर आ सके। ये सारी चीज़ें हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरह से पकाएंगे। इसे हम पहले अच्छे से फेंट लेंगे। सारी ही चीज़ें हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं। गरम है लौंग का भी टेस्ट, तो आप एक ही लौंग यूज़ करें, ज़्यादा नहीं यूज़ कीजिएगा क्योंकि जिन्हें ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम है तो वो फिर नहीं इस्तेमाल करें। सिर्फ अदरक का इस्तेमाल करें। अदरक से ये बलगमी खांसी बहुत बेहतर होती है। ये अच्छे से पक गया। इसको थोड़ा सा हम फेंटेंगे और हमने इसे इतना पकाना है तकरीबन 2 कप रह जाए। मीडियम टू लो फ्लेम पर रखिएगा। विंटर स्पेशल ये कहवा है, बहुत फ़ायदेमंद। ये देखेंगे 2.5 कप तकरीबन मैंने रखे थे, 2 कप रह गए हैं। अब इसमें मैं शक्कर का इस्तेमाल करूँगी। चीनी का इस्तेमाल हमने नहीं करना, या आप शहद का इस्तेमाल कीजिएगा। अगर शुगर पेशेंट है तो आप उसको वैसे भी पी सकते हैं। इसे हम थोड़ा सा मज़ीद फेंट लेंगे और फिर कपों में निकालेंगे। अब इतना हमने थोड़ा पकाना है कि जब तक एक अच्छा सा एक कहवे में जोश आ जाए, फिर इसे कपों में निकालेंगे। इसे आप दिन में 2 टाइम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन साथ कोई मेडिसिन नहीं यूज़ कीजिएगा, सिर्फ इसका इस्तेमाल करें। बहुत फ़ायदेमंद है। पर्सनली मैं ख़ुद भी यूज़ कर रही हूँ, मुझे काफ़ी फ़र्क पड़ा है इससे। सोचा आपके साथ भी वीडियो शेयर की जाए क्योंकि मौसम इस तरह की शिकायतें सबके साथ ही है, नज़ला ज़ुकाम और खांसी की। बच्चों को आप 1/2 कप दे सकते हैं, फुल कप नहीं दीजिएगा। अच्छे से पकना शुरू हो गया। अदरक को आप कूट के डालेंगे तो अदरक का उतना अच्छा फ्लेवर, उतने ही हमारे लिए फ़ायदेमंद है अदरक। ये एक जोश आ गया है तकरीबन। फ्लेम को ऑफ कर देंगे, उसे कपों में निकाल लेंगे। स्ट्रेनर से मैं स्ट्रेन कर लूँगी कहवे को। ये हमने स्ट्रेन कर लिया है। यह हमारे कहवा रेडी है। इसे नीम गर्म हम पियेंगे, बहुत मज़ेदार टेस्टी है। शक्कर हमने पकाते हुए इसलिए डाली ताकि ठंडा ना हो, मौसम वैसे बहुत ठंडा है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।